तुम्हें भी कहीं ऐसा पानी का बवंडर दिखे तो गलती से भी उसके पास जाने की गलती मत करना। पर क्यों, वो मैं अभी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करो अगर तुम्हें ये बेचारी बिल्ली क्यूट लगती है, और साथ ही इसके लिए कमेंट्स में ये प्यारा सा इमोजी जरूर छोड़ना। देखो आजकल ऐसे वीडियोस काफी वायरल हो रहे हैं जहाँ कुछ लोगों को नदी या समुद्र में एक अजीब सा पानी का बवंडर दिखाई देता है जिसे व्हर्लपूल कहते हैं, और कुछ लोग जोश में आके इसके बिल्कुल किनारे चले जाते हैं। लेकिन उन्हें शायद ये नहीं पता होगा कि वो कितने बड़े बेवकूफी कर रहे हैं, क्योंकि इस व्हर्लपूल के आसपास पानी का स्प्रेड इतना ज्यादा होता है कि ये किसी भी वक्त तुम्हें अपने अंदर खींच सकते हैं।